अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, आप देख रहे हैं ट्रैक्टर सेल प्राइस पाक यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आपके सामने आज 2012 मॉडल फिएट 480 फार सेल है। ट्रैक्टर का रिव्यू कीजिए, साथ मुकम्मल तफसील। तो ये ट्रैक्टर जो है सिर्फ शौकीन भाइयों के लिए है, क्योंकि इसकी कीमत ज़्यादा है और ट्रैक्टर बिल्कुल जेन्युइन हालत में 2012 मॉडल शौकीन हजरात के लिए। आप इसका मुख्तलिफ एंगल से रिव्यू करते जाइए, साथ आपको मुकम्मल तफसील बताता जाऊँगा। छोटी सी रिक्वेस्ट है, जो लोग चैनल पर न्यू हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो आप देख सकते हैं ओवरऑल ट्रैक्टर कंडीशन बिल्कुल पूरी है, मुकम्मल बंद ट्रैक्टर है। टायर रिमूव की कंडीशन, शो पेटी बिल्कुल साफ़ सुथरा और नीट क्लीन लश कंडीशन में। और ये बैक साइड से भी देख सकते हैं, लिंकें ट्यूब्स और इसकी जो मॉडी गार्ड की नुकरे जोड़ वगैरह देख सकते हैं। शो की हर चीज़ बिल्कुल ज़बरदस्त है। इंजन गेयर हिस्सा पंप नोजलें बिल्कुल बेआवाज़ है। मुकम्मल बंद ट्रैक्टर है, फ्रेश हालत, फ्रेश ट्रैक्टर। तो इसकी जो लोकेशन है वो है गुजर खान, वहाँ पे ये ट्रैक्टर मौजूद है। किसी भाई को पसंद आ जाए, डील अपने हिसाब किताब से कर सकते हैं। मालिकान का नंबर डिस्क्रिप्शन टाइटल में दे दिया जाएगा, रब्ता करके मुकम्मल डील कर सकते हैं। तो टायर भी आप देख सकते हैं, इसके तकरीबन 13 आने टायर हैं पिछले, अगले टायर भी इसी तरह इतनी की कंडीशन में है। और डॉक्यूमेंट्स की बात की जाए तो इसको नंबर लगा हुआ है रावलपिंडी का, और बाकी जो कागज़ वगैरह बिल्कुल क्लियर हैं। बैटरी सेल्फ स्टार्ट करा रही है इसकी। तो किसी भाई को पसंद आ जाए, मालिकान का नंबर नीचे दे दिया जाएगा टाइटल डिस्क्रिप्शन में। और इसी तरह का किसी भी भाई ने ट्रैक्टर के हवाले से वीडियो लगवाना हो यूट्यूब चैनल पर, तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर वीडियोस भेजें, साथ मुकम्मल इन्फॉर्मेशन भेजें और इसी तरह का ऐड लगवाएं। व्हाट्सएप नंबर लिख लीजिए 03151719 तो बाकी ट्रैक्टर की ओवरऑल आप कंडीशन देख रहे हैं, बिल्कुल ओके। मालिकान मौके पे इसकी 20 लाख डिमांड कर रहे हैं। रब्ता करके मुकम्मल डील कर सकते हैं, किसी भाई को पसंद आ जाए तो। अगली वीडियो में हाजिर होते हैं, दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।